दोस्तों, आज की तारीख में दंगे होना बहुत आम सी बात हो गई है और इन दंगों को रोकने के लिए जो पहला हथियार सुरक्षा बल के दिमाग में आता है वो है टीयर गैस। दोस्तों, आपको पता है टीयर गैस का इस्तेमाल सबसे पहले कब हुआ था? इसे पहले विश्व युद्ध में रासायनिक युद्ध के लिए विकसित किया गया था। क्या आप जानते हैं ये करता क्या है? दोस्तों, इसको स्प्रे, धुएं के जनरेटर्स या ग्रेनेड्स के माध्यम से वायु में छोड़ा जाता है और जो कोई भी व्यक्ति इसको सूंघ लेता है उसको आंख में चुभन और जलने का एहसास होता है। आखिर होता क्या है टीयर गैस? दोस्तों, ये टीयर गैस एक केमिकल है और यह मुख्यतः दो प्रकार का होता है, ओमेगा क्लोरोएस्टोफिनोन या CN और ऑर्थो क्लोरोबेंजाइलाइड ने मालोनोनिट्राइल या CS। दोस्तों, साइंस और टेक्नोलॉजी से जुड़ी जानकारी के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब करें।